सांड उठ रे, सुबह हो गई रे। जा मेरे लिए जंगल से मूली पकड़ ला रे। ठीक है माँ, जाता हूँ रे। सपने में मस्त लौंडियाबाजी कर रहा था, बेवकूफ बुधिया ने सपना खराब कर दिया रे। अब तो जंगल से बड़ा मूली पकड़ के माँ को खुश कर दूंगा रे। गाजर हटो मालते से, वरना मार के घुसे घुसे तेरी नस कर दूंगा रे। गाजर की तो ऐसी तैसी कर दी रे। मूली, चुपचाप चल मेरे साथ, वरना तेरी नस्ल खत्म कर दूंगा रे। बाहर आओ रे, देखो मूली लाया रे। वो रे, तूने तो सब्जी को भी जानवर बना दिया।